चलने वाला मौसम ही यार, ये बेड़ा गर्क हो जाएगा आधे घंटे में। पेट तो खाना खा रहे। अच्छा खासा पानी ट्रैफिक की वो हो जाती है, बहुत स्लो जाएगा। बारिश की जाएंगे क्या? ये डायरेक्ट नहीं जाएगा। हाँ, वही तो नहीं है, बारिश के ऊपर जा रहे हैं। अभी तो सवाल ही नहीं पैदा होता, नहीं बंद हो जाएगा।